व्हाट्सअप। सो उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे। एंड टुडे वी आर बैक अगेन विद वन ब्रेकफास्ट राइड यू कैन से। आज हमारा प्लान है कैलाशगिरी कैवारा की तरफ जाने का, और देर विल बी टू गाइज हु विल बी जॉइनिंग अस। सुबह के बज रहे हैं 4:30 एंड या वी हैव टू suit up and meet everybody at Hoskote Toll Plaza. So let's get ready and see you. So yeah guys, we are ready to roll. आज टैंक बैग लेके जाऊंगा, मिलते हैं आपसे नीचे। So we are ready. Navigation check, safety check. Let's roll. Oops. Forgot to pick up the stand. What was that? Okay. हर हर महादेव. Let's go. I hope कुछ भूला नहीं हूँ मैं. So अभी हम हैं ओल्ड मद्रास रोड पर एंड एक्चुअली मेरा ऑफिस भी यहीं पे ही है, तो यहाँ तक का रास्ता तो एकदम याद हुआ पड़ा है अभी तो। एक्चुअली हम लेट काफ़ी हो गए हैं। 5:30 हमें मीटिंग पॉइंट पर पहुंचना था और अभी आई थिंक अप्रोक्स हाफ एन आवर और लगेगा। सो वी आर नियर बाय द टोल प्लाजा ओनली। अपने बंदे ढूंढने पड़ेंगे। पहले तो पहुंचते गालियों की बौछार हो गई, बहुत लेट हो गया हूँ। पता लगा वो मेरे से भी लेट हैं। तो एक बंदा तो ये है अपना। सो वी फाउंड वन गाय, आई थिंक दिस इज शुभम एंड we will be meeting ईशान now. एक्चुअली वो टोल क्रॉस करके आए, तो उसको वहाँ जाके मिलते हैं। कहीं तो नंदनी पार्लर के सामने खड़ा है हमारा भाई, चाय पी रहा होगा हमारे बगैर। होस्कोटे का टोल की हमने क्रॉस, नेविगेशन हमने लगा लिया है कैलाशगिरी कैवारा का। अभी ये नंदिनी पार्लर के सामने हम अपने भाई को मिलेंगे। कहाँ है वो खड़ा भाई। सो ये रहा ईशान, मिलिए ईशान से। तो हमारा चाय का प्लान हो गया कैंसिल, क्योंकि हमारे एक भाई को चाय पीनी नहीं है और अब हम यहाँ से निकल रहे हैं। आ जाओ, रास्ता दिखाना है। आ जाओ बॉस, दिखा दूंगा। बस ऐसे लोग जो निकलते हैं ना, इनसे थोड़ा सावधान रहना चाहिए। अभी जैसे जैसे दिन निकलना शुरू होगा ना, वो मॉर्निंग की हुज बहुत प्यारे लगेंगे। अभी भी हल्के हल्के दिख रहे हैं। एक्चुअली इस रोड पे तो मैं आ चुका हूँ, ये आई थिंक दिस इज द थर्ड टाइम। बहुत ठंड भी लग रही है। तो वी आर बैक ऑन द हाईवे। ये अजीब सी आवाज़ कहाँ से आई? वो जा रहे हैं हमारे, क्या बोले, मित्रगण।
छोटा छोटा ग्रुप हो ना तो बंदे साथ साथ ही रहते हैं। लास्ट टाइम जैसे बहुत बड़ा ग्रुप हो गया था तो ग्रुप्स में डिवाइड हो जाते हैं, फिर 3-4 अलग हो जाएंगे, 3-4 अलग हो जाएंगे। इसमें सारे एक साथ ही रहते हैं। सो गाइस, सनराइज़ भी होने लगा है, तो ये है थोड़ा क्लोज आने पे। तो वी हैव डिसाइडेड कि थोड़ा हल्का फुल्का नाश्ता पानी कर लिया जाए, तो उसके लिए हम यहाँ रुकेंगे। और पीछे व्यू बहुत अच्छा है, तो एक आधी फ़ोटो भी क्लिक करेंगे। तो वी हैड अ ब्रेकफास्ट। अभी यहाँ से निकल पड़े हम। अभी कितना टाइम दिखा रहा है? 22 मिनट्स पहुँच जाएंगे। सूरज देवता भी निकल गए हैं, अब तो ठंड कम लगेगी। फ़िलहाल तो सीधा दिखा रहा है। वैसे मैं अभी भी श्योर नहीं हूँ कि किस तरफ जाना है, इस वाले में या उस वाले में है टेंपल। तो जितना मैं एज्यूम कर पा रहा हूँ शायद टेंपल उस तरफ होगा। इंटरसेप्टर ये हमारे ईशान भाई। बंदे स्पीड क्लॉक कर रहा है इंटरसेप्टर वाला। कम ऑन 350, यू कैन आल्सो डू इट। As we don't have the capacity. अभी ये रुकेंगे है नहीं, यहाँ से लेफ्ट टर्न लेना है। रुक जाएंगे ये आगे, नहीं रुकेंगे तो फिर फ़ोन करके वापस आएंगे। बोला था ना। समझदार है लौंडे अपने, रुक जाते हैं। तो अभी हुआ क्या कि जहाँ से हमें लेफ़्ट टर्न लेना था वहाँ पे एक्चुअली उस रोड का कुछ तो काम चल रहा था, तो वहाँ से हम नहीं जा पाए और हमें थोड़ा बैचे आना पड़ा, और इस रास्ते से अपन जा रहे हैं। भाई उसके सींग क्यों बांध दिए? नाइस। थोड़ा अनटच्ड सा एरिया लग रहा है, ऐसी जगह तो अपने को चाहिए होती है। चलो वन मोर हेयर पिन बेंड।
लग तो रहा है कुछ, शायद ऊपर ही जाना पड़ेगा पैदल। हाँ यहाँ पार्क करके ऊपर पैदल जाना पड़ेगा, यही है। तो यहाँ हमने बाइक्स वगैरह अपने वहाँ पार्क करके अभी ऊपर की तरफ टेंपल एरिया की तरफ जा रहे हैं। ऐसा कुछ दिख रहा है। So I think we reached the तो यहाँ पे आई थिंक माइनिंग भी हो रही है पत्थरों की, तो फिर एक बार अंदर जाके देख सकते हैं। पता नहीं आने देंगे या नहीं, पर जाके एक बार चेक तो कर ही सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, भगा देंगे, आ जाएंगे।